محمد بن إسماعيل بن إبراهيم رحمه الله تعالى، نفعنا الله بعلومهم وقيودهم، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان من ناطور صاحب إيليا وهرقل تقف على نصار الشام، يحدث أن هرقل حين قدم إيليا أصبح يوما خبيث النفس، فقال بعض بطارقته قد استنكرنا هيئتك. قال ابن الناطور: وكان هرقل حزاء ينظر في النجوم، وقال لهم حين سألوه: إني رأيت الليلة حين نزلت في النجوم ذو الختان فالزهر، ومن يقتدر من هذه الأمة؟ قالوا: ليس يقتدر إلا اليهود، فلا يهمنك شأنهم، واكتب إلى مدائن ملكك فليقتلوا من فيهم من اليهود. فبينهم على أمرهم أتي هرقل برجل أرسل إليه ملك غسان يخبر عن خبر رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما استخبره هرقل قال: اذهبوا فانظروا أمقتدر هو أم لا. فنظروه إليه فحدثوه أنه مقتدر، وسألوه عن العربي فقال: هم مقتدرون. وقال هرقل: هذا ملك هذه الأمة قد ظهر. ثم كتب هرقل إلى صاحب له برومية فكان نزيره في العلم، وسار هرقل إلى حمص فلم يرم حمص حتى أتاه كتاب من صاحبه يوافق رأي هرقل حتى خروج النبي صلى الله عليه وسلم وأنه نبي. فأذن هرقل لعظماء الروم في تذكرة له بحمص، ثم أمر بأبوابها فغلقت، ثم اترعى فقال: يا معشر الروم، هل لكم من الفلاح والرشد؟ وان يثبت ملككم فتباعوا هذا النبي. فحاشوا حيشة حمول الوحش الى الابواب فوجدوها قد غلقت، فلما راى هرقل نفرتهم وايس من الايمان قال: ردوهم علي. وقال: اني قلت مقالتي انفا اختبر بها شدتكم على دينكم، وقد رايت. فسردوا له وردوا عنه، وكان ذلك اخر شان هرقل. قال ابو عبد الله: رواه صالح بن كيسان ويونس ومعمر عن الزهري. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد، گزشتہ کل دو تین سطریں باقی رہ گئی تھی اور اس وجہ سے وہ وقت ہو گیا تھا، باقی بابن کا فکان بدل وہ یہ تقریباً مہینہ ڈیڑھ مہینے سے مسلسل چل رہی ہے اور اللہ نے چاہا تھا آج انشاءاللہ ختم ہو جائے گا. بات چل رہی تھی ابن ناطور کی. ابن ناطور جو بادشاہ کا یعنی ہرقل کا خاص آدمی تھا، پھر وہ ملک شام کے نصرانیوں کا بڑا عالم تھا، پوپ تھا، اور کیا ہے بہت ہی اونچے درجے کا آدمی تھا، بیت المقدس کا میئر کہو یا شریف کہو، یعنی شہر کے جو سب سے بڑا اونچا درجہ ہوتا ہے وہ بھی اس کو حاصل تھا. اس نے یہ واقعہ بیان کیا جو ابھی تمہارے سامنے گزرا، اور یہ واقعہ جس میں ختنہ کا بھی تذکرہ آ گیا، پھر وہ بادشاہ نجوم کا ماہر تھا یہ بھی آ گیا، اور اس طریقے سے یہ ساری چیزیں تمہارے سامنے آ گئی. اخیر میں بات یہاں پر تھی کہ بادشاہ نے حضرت دہیہ قلبی کے ساتھ روم میں جو اٹلی کا دارالسلطنت ہے وہاں پر ان کا کوئی بہت بڑا ماہر اب عالم یا بہت بڑا کوئی بزرگ تھا، اس بزرگ کو اس نے خط لکھا. کتاب میں تو آیا تھا، حدیث میں تو آیا تھا کہ وہ نذیر ہو اس کی جیسا. یہ بادشاہ علم نجوم کا ماہر تھا، یہ بادشاہ جس طریقے سے نصرانی علم کا یا نصرانی کتابوں کا ماہر تھا، اس طریقے سے وہ بادشاہ بھی ماہر تھا. اور بادشاہ نے خط لکھا اور خط لکھ کر یہ کہا کہ علم نجوم میں میں نے غور کیا تو مجھے یہ محسوس ہوا کہ ملک الختان قد زہرا، ملک الختان ختنہ کرنے والا بادشاہ ہے، وہ غالب ہو گیا ہے، اب اس کا دور شروع ہونے والا ہے، تمہاری کیا رائے؟ حضرت دہیہ قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کا جواب لے کر پھر پہنچ گئے کہاں پر، حمص میں، ملک شام میں، بہت جلدی پہنچ گئے وہ، ابھی بادشاہ حمص سے نکلا بھی نہیں تھا. اور اس نے بھی تائید کر دی بادشاہ کی کہ آپ نے جو علم نجوم کی جو زائچہ کھینچا ہے اور زائچہ کھینچ کر جس بات کو بتایا ہے، میری بھی رائے یہی ہے کہ بالکل صحیح ہے آپ کا کہنا، آپ کا غور فکر کرنا، یا آپ جس نتیجے پر پہنچے ہو وہی میرے نزدیک بھی صحیح ہے، اور نبی آخر الزماں کا ظہور ہونے کا زمانہ قریب آ گیا تھا اور معلوم ہوتا ہے کہ نبی آخر الزماں کا ظہور ہو گیا.
इस वाक्य में तो इतना ही मैंने जिक्र किया था, बाकी इनके अलावा दूसरी किताबों में और तफसील भी है। और वो ये है कि जब इस गुरु घंटाल के पास, नसरानी माहिर के पास इटली में जो था, उनके पास जब पैगाम पहुंचा, तो उस सूरत में वो उनका पोप या उनका जो आलिम था या उनका जो बुजुर्ग था, वो बाहर आया जिस जगह पर ये उनका वेटिकन सिटी जिसको आजकल कहते हैं, वहां पर सिर्फ इन्हीं लोगों का होता है, वही इनका बड़ा पादरी वगैरह रहता है पहले से। बाहर आया और आकर उसने गुसल किया, कपड़े बदले, कपड़े बदलने के बाद कहा कि मैं ईमान ले आया वो हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे रसूल हैं और मैं उनको मानता हूँ। बस इतना कहना था कि वेटिकन सिटी में जो ये नसरानी थे वो सारे के सारे उसके ऊपर पिल पड़े, और उन्होंने इसको इतना मारा कि उसको शहीद कर दिया। बहरहाल बादशाह के सामने जब ये सारी चीजें आई तो बादशाह जो है वो फिक्र में पड़ गया। बादशाह अपने तौर पर, अपने इल्म के तौर पर या नजूमी के तौर पर या इसके अलावा अपने शरीयत के तौर पर, हालात के तौर पर, अच्छी तरीके से जान गया था, अच्छी तरीके से समझ गया था कि हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुरूज का जमाना आ गया है और हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकल भी गए हैं, और इल्म नजूम के जरिए से तो उसने ये देख लिया कि कद गलबा, यानी हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लोगों का गलबा होने वाला है, और ये सन हिजरी 7 का वाकया है। एक बात आप लोगों से पूछने को जी चाहता है कि ये हीरकल बादशाह आप लोगों को नजदीक मुस्लिम है या मुस्लिम नहीं है? इस वजह से के वरका इब्ने नौफल का तस्करा आया था, वरका इब्ने नौफल का तस्कर आया था, और वरका इब्ने नौफल ने कहा कि हाजा नामूसुल अकबर, और ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर भी आता था, ये आपके पास भी आया और आप आपके ऊपर ये तकलीफें होगी, ये तकलीफ होगी, आप लोगों को निकालेंगे भी, और अगर उस वक्त मेरे अंदर ताकत होती तो मैं आपकी खूब नुसरत करता, खूब मदद करता, ये सारा चीज उसने कही कही थी। और उसी कहने की वजह से मैंने बताया था कि हजरत वरका इब्न नौफल को बाज हजरात ने सहाबियात में शुमार किया है और रदी अल्लाह तआला अन्हु कहा जाता है। अब ये जो बादशाह है हिरकल जो है उसके मुतालिक, तो ये वाकया तो यहाँ तक अभी पूरा 2-3 दिन से मुसलसल तुम सुनते हुए चले आ रहे हो, और उसने अबू सुफियान से जो पूछा और अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला उन्होंने जो जवाब दिया, उस जवाब से भी उसको अच्छी तरीके से मालूम हो गया कि ये हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, नबी आखिरुज़्ज़मा है, अय्याति मिम्बादी इस्मुहु अहमद है। समझ में आया क्या? नहीं। और इसके अलावा भी हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जाने को, हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पांव मुबारक धोकर पीने का तस्करा भी तुम्हारे सामने आ गया, लो तजस्सम तो या गया नहीं। जी अब इन सारी चीजों के बाद इस हिरकल के मुतालिक क्या ख्याल है, वो मुसलमान है या मुसलमान नहीं है? समझ में आ गया? बाज हजरात ने इन सारी चीजों की वजह से ये कहा है कि हिरकल मुसलमान था और उसने अपने ईमान को छुपाया था। हबशा का बादशाह था असामा, वो भी नसरानी था,
लेकिन हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर वो ईमान लाया, और ईमान लाने के बाद उसने अपने ईमान को छुपाए रखा, यहाँ तक कि वो ईमान की हालत में मर गया। और हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा में उसके जनाजे पर सलात गायबाना पड़ी गई। तो इस तरीके से यहाँ पर इसके मुतालिक, हिरकल के मुतालिक क्या ख्याल है? तो मैंने अभी बताया आपको कि मुकास सुर्रा ने हजरत हिरकल के मुतालिक बताया था कि वो हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल जानता था, रसूल क्या है उसके समझ में आ गया था, और वो खुद कहता था कि ये रसूल आखिर जमा है, और रसूल की जो जो सूरतें हैं, जो जो सिफतें होनी चाहिए, वो सारी सिफतें उसके अंदर में है, और अगर मैं क्या है कोशिश करता और पहुंचता तो मैं उनके खिदमत में जाता और ये सब कुछ करता। इस वजह से वो कहते हैं कि वो मुसलमान। लेकिन सही कौल ये है कि हिरक मुसलमान नहीं था, गैर मुस्लिम था, और उसने ईमान को इख्तियार नहीं किया, ईमान को कबूल नहीं किया, बल्कि वो बेईमानी ही की हालत में रहा। एक मरतबा तो गजवाए मूता में उसने लश्कर भेजा या लड़ने के लिए आया, हजरत खालिद इब्ने वलीद रजी अल्लाह तआला को उस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैफु मिन सुयूफुल्लाह का लकब दिया, हजरत जाफर तैयार रजी अल्लाह तआला, हजरत जाफर तैयार रजी अल्लाह तआला वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह तआला अलैहि मजमईन की जिहाद की एक टीम को भेजा, और उसमें बताया कि हजरत जैद इब्न हारसा रजी अल्लाह तआला की निगरानी में ये अमीर होंगे, और अगर इनकी शहादत हो जाए तो हजरत जाफर तैयार रजी अल्लाह तआला उनके जगह लेंगे, और हजरत जाफर तैयार शहीद हो जाए तो फिर उस सूरत में दूसरे सहाबी के मुतालिक बताया कि वह पूरा एक वाकया है, ये गजवे मूता में हुआ था सन हिजरी 8 में तकरीबन। तो ये कहते हैं कि उस वक्त भी वो उसने लड़ने के लिए आदमी भेजे थे मुसलमानों के साथ, या वो खुद भी लड़ने के लिए आया था, लेकिन हजरत खालिद इब्न वलीद रजी अल्लाह तआला उन्होंने उस वक्त फतह हासिल की थी और उनको बता दिया था। फिर इसके बाद सन हिजरी 9 के करीब हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबूक में जाने का फैसला किया, और हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहि मजमईन की एक जमात को लेकर तबूक तक पहुंचे। गजवे तबूक मशहूर गजवा है, और उसमें 3 आदमी शरीक नहीं हुए थे, उनके वाकयात आते हैं, वो तफसील के साथ वहां जिक्र किया जाएगा। लेकिन उस वक्त ये जो हिरकल था वो लड़ने के लिए तबूक तक आया था, लेकिन ये जानता था कि ये रसूल है, और रसूल के मुकाबले में अगर हम लड़ेंगे तो वो जीतेंगे नहीं, इस वजह से वो लड़ा नहीं था। लेकिन इसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खत लिखा था, और हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको खत लिखा था, और हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये दूसरा खत है जो उसके पास पहुंचा। पहला खत तो ये जो अभी इस वाकये में तुम्हारे सामने आया, हजरत खालिद इब्न वलीद सन हिजरी 7 में लेकर आए थे, और फिर इसके बाद गजवे तबूक के मौके पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसने खत लिखा, और उसके जवाब में हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखा कि वो झूठा आदमी है और अपनी हुकूमत के जवाल के खतरे की वजह से वो मुसलमान नहीं हुआ, और वो गैर मुस्लिम ही रहा, और गैर मुस्लिम होने की हालत ही में उसका इंतकाल हुआ। बहरहाल ये 2 कॉल हो गए, और सही कॉल यहाँ पर यही है, और इसमें यह है कि देखो सिर्फ इल्म, ये ईमान की अभी तफसील आएगी तुम्हारे सामने, उसमें सिर्फ जानना ये कोई अहम नहीं है, बल्कि जानने के अलावा मानना ये सबसे ज्यादा जरूरी है। दो दो चीजें अलग अलग है, जानना और मानना, यानी इल्म और यकीन, बल्कि यकीन के साथ अगर तुम उसको मानोगे। हजरत अबू तालिब जिसको क्या है हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
बल्कि जिन्होंने हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत ही ज्यादा नुसरत की, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के वालिद हैं, हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्ते में चचा होते हैं, और इन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बहुत सारी तारीफी अशआर वगैरह भी कहे। फिर इनके अलावा हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत ही नुसरत भी की, हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनकी वजह से फायदा भी बहुत हुआ। हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये रसूल, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो रसूल जानते थे, लेकिन हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतकाल के वक्त गए, कहा गया चाचा जान मैं जो कलमा लेकर आया हूँ, मैं जो दावत लेकर आया हूँ, उसको आप कबूल कर लें, उसको आप मान लें, मैं अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ आपके गुनाहों की मगफिरत के लिए बात कर लूंगा। लेकिन अबू जहल उस वक्त मौजूद था, उसने और अबू लहब ने वगैरह ने सबने उतबा वगैरह जो वहाँ गुरु कुंटल जितने मौजूद थे उन्होंने उसको मुसलमान नहीं होने दिया, और उन्होंने कहा कि आला मिल्लते अब्दुल अबी तालिब, अब्दुल मुतलिब, अबू तालिब ने अब्दुल मुतलिब के मजहब पर मरना भी लिखा। बहरहाल यानी जमाने जाहिलियत ही क्या ना, उसका इंतकाल हुआ, उस पर अल्लाह तबारक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ही नाराजगी भी हुई, और फिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला फरमा गए अल्लाह तहदी मन अहबबत वलकिन अल्लाह यहदी मन यशा। तो यहां पर भी सिर्फ यही बात है कि ये भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चा रसूल मानता था, नबी भी मानता था, सारी चीजें मानता था, जानता था, लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानना उसने पसंद नहीं किया, इस वजह से कि वो ये समझा कि अगर मैं अभी मानने जाऊंगा तो जिस तरीके से हमारा गुरु कंटाल जो क्या वेटिकन सिटी में जो था उनको जिस तरीके से ये कौम ने मार डाला, इस तरीके से अगर मैंने इनके सामने ईमान की बात कही तो हो सकता है कि ये न माने, इस वजह से उसने पॉलिटिक्स का सियासत का मामला चलाया और ये कहा कि सबसे पहले उस अपने गुरु मंडल से मामला कर लिया, वहां से खत्म हुआ लिया, ताकि क्या है लोगों को ये कह सके कि मैं अकेला ही नहीं हूँ, देखो हमारे सबसे बड़े गुरु जी जो हैं, हमारे सबसे बड़े बुजुर्ग जो हैं वो भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल मानते हैं, नबी आखिर जमा मानते हैं, और वो भी कहते हैं कि ये नबी आखिर जमा सच्चे रसूल हैं, इस वजह से इनको मान लो, इनको मान लोगे तो फलाह हो जाएगी, कामयाबी हो जाएगी। दोनों दोनों किस्म की दलाइल मैंने तुम्हारे लोगों के सामने रख दी कि हिरकल मुसलमान था या हिरकल मुसलमान नहीं था। सही कॉल यही है कि वो मुसलमान नहीं था, इस वजह से जो अभी मैंने बताया था कि जानना और चीज है, मानना और चीज है। हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को मानना और हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों पर एतमाद करना, यकीन करना, जो काम करने के लिए बताए हैं उस काम को करने के लिए मुतवज्जे हो जाना, समझना, ये सब का सब ईमान के शराइत में से है और ये ईमान के अज्जा में से है, उस वक्त आदमी को मोमिन करार दिया जाएगा। अब जब उसके पास हिरकल के पास जब वो वहां से वेटिकन सिटी से यानी क्या है इटली से वो हजरत क्या है वो इत्तिला आ गई उस बादशाह की तरफ से और कहा कि बिल्कुल सही है, तो इसने ये सोचा कि अब मैं अगर ये मेरी कौम को ये कहूँ कि देखो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक जिनके पास जिनका खत मेरे पास आया है, जिन्होंने हमें दावत दी है, इस दावत को कबूल कर लेने में दुनिया के एतबार से भी हमारे लिए नफा है और आखिरत के एतबार से भी हमारे लिए नफा है, और मैं जब बताऊंगा कि मैं नहीं कह रहा, देखो वेटिकन सिटी में जो सबसे बड़े शंकराचार्य है, जो सबसे बड़े ऊंचे आलिम है, सबसे बड़े ऊंचे लोग हैं, उन्होंने भी इसको तस्लीम किया है, तो शायद कौम मान ले, और कौम मान लेगी तो फिर बहुत ही आसानी के साथ सबके सब मुसलमान हो जाएंगे और मामला पूरा हो जाएगा। इस वजह से उसने ये अभी हिम्स में बैठा हुआ था, वहां खत आ गया
तो उसमें हिम्स में अला दस्केरा, दस्केरा कहते हैं ऐसी ऐसी बिल्डिंग को के जो बहुत ही उम्दा अच्छे अच्छा अच्छी बिल्डिंग हो और उसके साथ साथ छोटे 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 वहां दस्करा और जो क्या है कमरे वगैरह भी बनाए गए हो उसके अतराफ में। तो बादशाह ने सबको कहा कि एक बहुत अहम पैगाम है, एक बहुत अहम मीटिंग है, बहुत अहम मशवरा है, उस मशवरा के लिए सबको जमा होना है। सबको उसने बुलाया उसमें, और जब वो दाखिल होते गए तो दरवाजे को ताला लगा दिया उसने ताकि एक मरतबा दाखिल होने के बाद वो बाहर निकल ना सके। जब तक के वो ताला ना खोला जाए, बादशाह की इजाजत ना हो, वहां तक उससे वो ना निकल सके। सब दाखिल हो गए, सब दाखिल हो गए। तब उस वक्त तो बादशाह जो था अपने हरम में था, अपने कमरे में था, अपने क्या है खास रहने सहने की जगह में था, सोने के कमरे में था, जहां पर भी था वहां से वो बाहर निकला। और बाहर निकलकर बालकनी में आया, जो सारे के सारे नीचे जिस हॉल में सब जमा थे उसके ऊपर आकर वहां सामने खड़ा हो गया। और खड़ा होने के बाद उसने कहा, फकार या माशर रोम, ए रोम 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 पैर के बहुत बड़े हमारे बहादुर हो, या माशर रोम हल लकुम फिल फलाह वरुश, तुमको फलाह यानी कामयाबी, रुश और हिदायत, तुमको हिदायत और रुश्द का कोई हालत कोई जरूरत है तुमको, यानी मैं तुमको ऐसा रास्ता न बतलाऊं जो रास्ता तुमको कामयाबी की तरफ ले जाए, जो रास्ता तुमको रुश्द हिदायत की तरफ ले जाए, कि जिसकी वजह से दुनिया में जीना भी तुम्हारे लिए आसान हो जाए और दुनिया में जीने के बाद आखिरत में अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ पर भी तुमको क्या है सुरखरुई हासिल हो, फलाह हासिल हो, कामयाबी हासिल हो, यानि हल लकुम फिल फलाह व रुश्द। एक फायदा तो ये है, और दूसरा है कि वही यसबत मुल्कुकुम, तुम्हारा ये जो मुल्क है और ये हुकूमत है रोमन एम्पायर, ये रोमन एम्पायर भी बाकी रहेगी और इसमें भी किसी किस्म की कोई परेशानी वगैरह नहीं हो, यानी दुनिया में तुम्हारा जो स्टेटस है, तुम्हारा दर्जा है रोमन वो क्या है बड़ी सल्तनत के होने का, हुकूमत का जो दर्जा है वो भी तुम्हारा बाकी रहेगा। और फिर अल्लाह जल्ल जलालहू अमन वालों के यहाँ जब जाओगे तो वहां पर भी अल्लाह तबारक व तआला के तरफ से उसके ऊपर ईमान लाने की वजह से, उसकी बात के मानने की वजह से अल्लाह तबारक व तआला जन्नत अता करेगा और वहां पर भी कामयाबी होगी। वही यसबत मुल्कुकुम, और तुम्हारे मुल्क मुल्क की तुम्हारी हुकूमत जो है और तुम्हारा क्या है स्टेटस जो है क्या है दुनिया में हाकिम बनने का, पूरी दुनिया पर हुक्म करने का, वो भी बाकी रहेगा। और अगर ऐसा नहीं है तो फिर गोया के वो मुसलमान है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोग तुम्हारे पर हमला करेंगे और तुमको नेस्त नाबूद करेंगे, तुम्हारी हुकूमत खत्म हो जाएगी वगैरह वगैरह, जैसा कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु तो बादशाह ने बताया। फतबायउ हज़ा नबी, इस नबी की बैत इख्तियार कर लो, इस नबी की नबूवत का इकरार कर लो, और नबी ने बात बात फरमाई कि असलिम हूँ असलिम तस्लिम, तो सलामत रहोगे, इसके ऊपर अमल करने वाले हो जाओ। बादशाह ने सब बड़े बड़े सल्तनत वालों को पार्लियामेंट में इस तरीके से मेन कमरे में बुलाकर सबके सामने ये गोया के तकरीर की। बस ये तकरीर का करना था कि जितने वहां सारे के सारे जो जिम्मेदार थे, मालिक थे, बड़े अहदेदार थे, बड़े लोग थे, सब में क्या है क्या हो गया, फहासू हैसत हुमरुल, उन्होंने नफरत का इजहार किया, जो बात बताई उस बात को पसंद नहीं किया, मुखालिफत की, और मुखालिफत में बहुत जोरदार उन्होंने शोर शगब किया, और इतना शोर शगब किया जैसे जंगली गधे जब बिदक जाते हैं और वो क्या है शोर शगब करते हैं, लातमलात करते हैं और आवाज निकालते हैं, तो इस तरीके से ये लोग भी क्या है बहुत ज्यादा शोर शगब करने लगे।
और एक दूसरे के साथ क्या है बादशाह से मुखालिफत करने लगे। क्या आप हमको गुलाम बनाना चाहते हो, क्या अरबों के नीचे हमें रखना चाहते हो, अरबों के बादशाह को या अरबों की सयादत को कबूल करना चाहते हो। बस इस किस्म की चीजें बहुत जोरों से होने लगी। हदीस में यहाँ पर जो अल्फाज जिक्र किए गए हैं उसको भी अच्छी तरीके से समझ लो। हुमुर गधे को कहा जाता है, और यहाँ पर गधे के साथ तस्बीह इस वजह से दी कि गधे आमतन क्या है जानवरों में सबसे ज्यादा जाहिल, अगर कोई जानवर हो, सबसे ज्यादा अगर कोई बेवकूफ जानवर हो तो उसमें गधे को तसव्वुर किया जाता है। और उन गधों में भी दो किस्म है, एक को तो हुमुर एहली कहा जाता है, हमारे लोगों में जो गधे रहते हैं वो जो कामकाज वगैरह में काम पर आते हैं वो, और दूसरा हुमुर वहशी जो जंगली गधे जिसको कहा जाता है जो जंगल में रहते हैं। इनमें भी जंगल में रहने वाले गधे जो हैं वो ज्यादा वहशी होते हैं, ज्यादा झगड़ालू होते हैं, ज्यादा मारपीट करने वाले, लातमलात करने वाले, ज्यादा शोर शगफ करने वाले हुआ करते हैं। तो इस हदीस पाक में बादशाह के जो अहदेदार थे उन सबको गधे से तशबीह दी, और गधे में भी फिर क्या है होमोरेल वहशिया वैसी जंगली गधे उसे ताबीर दिया कि जो कुछ जानते नहीं, कुछ समझते नहीं, अकल को इस्तेमाल नहीं करते और जाहिरी तौर पर भी खामोखा शोर शगफ करते हैं वगैरह। एक दूसरी बात भी ये है कि बेवकूफी में भी गधे की बेवकूफी सबसे ज्यादा मशहूर है। जिस तरीके से इंसानों में भी बाज आदमी चालाक होते हैं, होशियार होते हैं, इसी तरीके से जानवरों में भी अल्लाह तबारक व तआला ने बाज में चालाकी और होशियारी रखी है और बाज में बेवकूफी रखी है। तो बेवकूफी में सबसे ज्यादा मशहूर जो है वो गधे हैं, और उसके गधे के बेवकूफी के लिए जिक्र ये किया जाता है कि तुमने देखा होगा अरे देखा होगा कि नहीं हमने भाई को कि ये गधे जो हैं जब बारिश का जमाना आता है सब जगह सब्जी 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 है, तो उस सब्जी के जमाने में जानवरों को बिल्कुल दुबला पतला हो गया हो जानवर वो भी इस घास को चरने के बाद मोटा हो जाता है और उसकी तबीयत जम जाती है बड़े होते। गधे का मामला बिल्कुल उल्टा है। इसको तुम देखोगे तो ये सब्जी के जो अय्याम होते हैं उस अय्याम में वो दुबला पतला होगा, और जब गर्मी का जमाना आएगा भूसा खाने का मौका आएगा, समझ में आया नहीं, तो उस वक्त वो मोटा तगड़ा होगा। कहते क्यों? इस वजह से कि सर्दी के दिनों में, सब्जियों के दिनों में, बारिश के दिनों में वो खूब चरता था, खूब है, और चरने के बाद, खूब चरने के बाद वो जरा खड़ा हो जाता है, और खड़ा होने के बाद पीछे देखता है, तो पीछे जब देखता है तो पीछे सारी सब्जी सारी चार ग्रास वैसा का वैसा ही है। तो ये अफसोस करता है कि यार मैंने तो कुछ खाया ही नहीं, ये तो सारा का सारा इतना ऐसा ही है। और गर्मी के दिनों में जब खाता है और खाने के बाद फिर चलने के बाद पीछे दिखता है तो पीछे कुछ दिखाई नहीं देता, बहुत खुश होता है कि मैंने बहुत खा लिया, सब सफा चट कर दिया, सबको ठीक कर दिया, समझ में। तो ये बेवकूफी की बात है, तो क्योंकि इसमें हिमाकत ज्यादा है इस वजह से हिमाकत वाले जब काम होंगे तो उस काम में गधे के साथ तस्बीह दी जाती है कि गधे जैसा है, और गधे में भी ये जंगली गधे जो है वो बहुत ज्यादा क्या है शोर शगब करने वाले होते हैं, इस वजह से कहा कि फहासु हैसतल हुमुरुल वहशे वैसी गधों की तरह।
जब वो भड़कने लगे, घबरा मुखालिफत करने लगे, शोर शकब करने लगे, तो जिस कमरे में यानी जिस हॉल में इन सबको जमा किया था उसमें से निकलकर वो दरवाजे की तरफ भागने लगे। और भागने से लगे कि बादशाह ने हमको अरबों की गुलामी की दावत दी, इस वजह से इस बादशाह ही को खत्म करो ताकि ये हमें अरबों की गुलामी से बचाए। मारने के लिए दौड़े, लेकिन जब देखे तो दरवाजे में सब में ताले लगे हुए थे, इस वजह से वो बाहर निकल नहीं सके। आदमी जब जज्बात में होता है, गुस्से में होता है, तो थोड़ी देर के लिए अगर उसको रोक लिया जाए तो आहिस्ता आहिस्ता वो जज्बा और वो गुस्सा असल में कम हो जाता है। खून का जो सैलान बढ़ना शुरू हो जाता है, अगर उसको ज्यादा और न भड़काओ तो थोड़ी देर के बाद वो खून के सैलान में नरमी पैदा होनी शुरू हो जाती है और ब्लड प्रेशर हाई हो गया होता है, वो नॉर्मल हो जाता है। तो यहां पर भी जब वो लोग बादशाह को मारने के लिए, तो फहाशु है सता हुमरल बाश इलाल अबवाब फवजदूहा कद गुल्लिकत। उन्होंने देखा कि दरवाजे तो सारे बंद किए हुए हैं, इस वजह से अब वहां से बाहर से निकल तो सकते नहीं, तो फिर आकर वो अपनी जगह पर बैठ गए। बादशाह ने देखा कि अब इनका गुस्सा जो है वो गुस्सा उतरा है, जज्बा खत्म हो गया है, नाराजगी खत्म हो गई है, तो फलम रा हिरक नफरत हूं वह ऐसा मिनल ईमान। देखो एक बात यहाँ याद रखना, समझ में आया नहीं? बाज मरतबा ऐसा होता है कि कोई आदमी तुम्हारे सामने बहुत ही अकीदत के साथ, बहुत ही मोहब्बत के साथ, बहुत ही वकार के साथ तुम्हारे सामने पेश आता है और तुम उसको अपना महबूब, अपना मुकर्रब, अपना खास या अपना दाहिना हाथ समझ लेते हो, लेकिन वो जाहिरी तौर पर इस तरीके से पेश हुआ है, बातिन में तो तुम्हारे साथ नफरत ही है, तुम्हारे साथ दुश्मनी है। बहुत सारे ऐसे वाकयात होंगे जिंदगी में भी, और हम लोग क्योंकि क्या है सुन्नत की ताबेदारी का एहतमाद करते हैं, इस वजह से बहुत जल्दी क्या है मौतकिद हो जाते हैं और बहुत जल्दी किसी दूसरे पर एतमाद कर लेते हैं। बदजनी या बदगुमानी किसी से करने के मैं दावत नहीं देता, लेकिन उसने जन भी जल्दी से मत कायम करो, देखो क्या है, समझ में? इस वजह से कि मौजूदा जमाने में बहुत सारे वाकयात हुकूमत की लाइन से भी और वैसे भी मैं तुमको बता सकता हूँ कि उन्हीं ने मरवाया किसी दूसरे के मारे पर कि उसको कत्ल कर दो, और जिसने मरवाया वो ही फूल लेकर ताज़ियत के लिए आया कि बहुत अच्छा आदमी था, इसको किसने मार डाला तहकीक की जाएगी और जो पकड़ा जाएगा उसको सख्त सजा दी जाएगी, हालांकि तू ही तो उसको करवाने वाला है। तो ये सियासत है और ये गंदी सियासत है, और आजकल गंदी सियासत बिल्कुल गंदी हो गई। मैं ज्यादा तफसील नहीं जा सकता, अल्फाज थोड़ा सा बता रहा हूँ तुमको। तो यहाँ ये बादशाह जो था वो भी बड़ा सियासी था, उसने समझा कि पब्लिक मेरे खिलाफ हो गई, और ये पब्लिक अगर दरवाजा खुला हुआ होता तो आकर अभी मुझे मारती, मेरे साथ मुकाबला करती, मुझे मार डालती, मेरे साथ ये करती वो करती वो, इसलिए उस थोड़ी देर वो ठहर गया ताकि सबके जज्बात को जरा सुकून हो जाए और जरा ब्लड प्रेशर जो उनका चढ़ा हुआ है वो उतर जाए। तो फिर उसने बादशाह ने कहा, क्या कहा? फलम मरा हिरकल नफरत हूं, जब हिरकल ने जो दावत दे रहा था वो कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा कर लो, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मान लो, ये जब मैंने कहा तो उस वक्त कौम की नफरत उसने देख ली कि सारे के सारे कौम के जो बड़े बड़े सरदार थे वो सब गधे की तरह शोर शकब करने लगे, मुखालिफत करने लगे, एक दूसरे के साथ मारने झाड़ने लगे। तो फलम मरा हिरकलो नफरत हूं,
वयस मिनल ईमान, और वो ईमान से मायूस हो गया कि ये कौम हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करने वाली नहीं है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताबेदारी करने वाली नहीं है, बल्कि ये मुखालफत करने वाली है। और जब नबी से मुखालफत होती है तो अल्लाह तबारक व ताला हलाकत करते हैं, इसलिए ये लोग अब मरने ही वाले हैं। यह ऐसा मिनल ईमान है। अब उस बादशाह ने समझा कि इस कौम को सही दावत देना, इस कौम को सही रास्ता बतलाना, इन कौम के लिए ईमान के लिए इनको समझाना बिल्कुल बेकार है, कोई फायदा नहीं। इस वजह से उसने फिर सबको कहा आ जाओ आ जाओ आ जाओ, बैठ जाओ बैठ जाओ, सुकून और इत्मीनान करो, देखो मेरी बात सुन लो, झगड़ा मत करो, घर शोर शकब मत करो, इख्तिलाफ मत करो, और क्या है सब के सब मुतहद हो जाओ और मेरी बात सुनो। और बादशाह ने कैसी चाल चली जो आमतन क्या है मुखालिफिन या मुखालिफत के सिलसिले में चालाक लोग क्या है चला करते हैं, इस तरीके को और इस मौके को मैं तुम्हें बता रहा हूँ कि अच्छी तरीके से याद रखना। तुम्हें भी अपनी जिंदगी में ऐसे बहुत सारे मकामात आएंगे, ऐसे मकामात में अगर तुम फिसल गए तो बहुत नुकसान हो। बादशाह ने क्या कहा, यह ऐसा मिनल ईमान, जब ईमान से वो नाउमीद हो गया, काला रुद्दुहुम, कहा वो सिपाहियों को कहा भाई सबको जमा करो, बिठा दो सबको, और सबको कहो कि चुप हो जाओ, रुद्दुहुम अलैया। और फिर बादशाह ने तकरीर की मुख्तसर सी तक, वकाला इन्नी कुल तो मकालती, मैंने अभी जो बात तुमको कही थी कि या माशर रूम हल लकुम फिल फला है वर रुश वाई अस्बत मुल्कुकुम, ये जो मैंने अभी कहा था मकालती आने वन, मैंने अभी जो तुमको ये मेरा कॉल बताया था, मैंने ये कहा मैं सिर्फ तुमको जांचना चाहता था, मैं तुमको सिर्फ देखना चाहता था कि तुम अपने नसरानियत पर मजबूत हो या नसरानियत के ऊपर मजबूत नहीं है। अगर नसरानियत के ऊपर अगर तुम मजबूत नहीं होते तो फिर दूसरी बात थी, लेकिन तुम्हारी इस मुखालफत से, मेरी इस दावत से जो तुमने मुखालफत की, इससे मालूम हुआ कि तुम अपने मुल्क के वफादार हो, तुम अपने शरीयत के वफादार हो, तुम अपने मजहब के वफादार हो, और तुम अच्छे तरीके से हो, ये मुझे अच्छी तरीके से मालूम हो गया। इस वजह से अब ये जो अरब का जो आलिम है या अरब का जो नबी है, उस नबी के बात को हम मानने वाले नहीं है। वकालैनी कुन कुल तो मकालती आनिबा, मैंने अभी एक बात तुम्हारे सामने अभी अभी कही थी, मैं जानना चाहता था, अख्तबिरु बिहा खबर हासिल करना चाहता था, मारिफत हासिल करना चाहता था, मालूमात हासिल करना चाहता, शिद्दतकुम अला दीनकुम, कि तुम अपने दीन पर कितने मजबूत हो, तुम अपने दिन पर कितने मुस्तहकम हो, तुम अपने दिन पर कैसे साबित कदम हो, मैं देखना चाहता हूँ। फकद रही तो, और मैंने देख लिया कि तुम अपने दिन के ऊपर बहुत ही मजबूत हो, और किसी हालत में भी कोई कहे, कोई रिश्वत दे, कोई तुम्हारे पर हमला करे, कोई तुम्हें तकलीफ दे, कोई कुछ करे, तो अभी तुम अपना दिन को छोड़ने वाले नहीं हो, ये मुझे मालूम होकर मुझे बहुत ज्यादा खुशी हुई। हुकूमत की लाइन से भी आजकल यही होता है, समझ में आने, दीनी लाइन में भी दोस्ती वगैरह में भी ऐसा होता है कि दुश्मन होता है, लेकिन तुम्हारे सामने क्या है वो ऐसी चाल चल जाता है कि हम भोले होकर उसकी बात को, उसमें दिल में क्या छुपा हुआ है वो नहीं जानते, और उसके अपनी सारी अपनी जो अपना अपना अपने दिल में जो छुपे हुए बातें हैं वो सारा राज उसको कह देते हैं और फिर नुकसान उठाते। इस वजह से जब ऐसा मौका आए तो इस सिरकल की बात को देख लेना कि इस सिरकल ने जब चाहता तो था ये भी कि सारे के सारे मुसलमान हो जाए, लेकिन उसने देखा कि ये मुसलमान होने वाले नहीं है, और इस लाइन पर अगर मैं मेहनत करूंगा तो मेरी हुकूमत भी जाएगी, मुझे भी नुकसान पहुंचाएंगे, मुझे भी तकलीफ पहुंचाएंगे, तो फिर इनकी हाँ में हाँ कर दो, और उनके हाँ में हाँ इस तरीके से कि मैं देखना चाहता था कि तुम लोग
क्या है, अपने मजहब पर मजबूत हो के नहीं है, और अब मालूम हो गया कि तुम अपने मजहब पर मजबूत हो, इस वजह से मैं जिस चीज को जानना चाहता था वो मैंने जान लिया और तुम अपने मजहब पर मजबूत हो। अब जब उनके राय के तरफ या वो लोग जो चाहते थे उसकी तरफ तुमने बात कह दी तो वो सब तुम्हारे मोतकिद हो गए और तुम्हारे क्या है दोस्त हो गए, महबूब हो गए, और बादशाह की सब ने सजदे में बादशाह के सामने गिर गए और कहा कि हजरत आप ही हमारे राहबर है, आप ही हमारे रास्ता बतलाने वाले हैं और आप ही आप हैं। फकत राय तो ये मैंने देख लिया कि तुम हुकूमत में बड़े मजबूत हो। फसजदू लहू वो रजू अन हो, वो सब के सब उस बादशाह के सामने सीधे में गिर गए और बादशाह से खुश हो गए। अभी तक तो नाराज थे, मारने के लिए दौड़ रहे थे, और जरा सा बादशाह ने हमदर्दी जाहिर कर दी तो वो सब ने क्या है बादशाह से राजी हो गए। और रजू अन। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं फका नजाले को आखिर शान हिर, ये हिरकल के जो अभी तुमने पूरी तफसीलात सुनी ये हिरकल का अखीरी हाल है जो तुमने देखा। अब उसके बाद हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मैंने अभी बताया कि तबुक में वो लड़ने के लिए आने वाला था, आया भी था लेकिन लड़ा नहीं। वो जानता था कि रसूल के सामने लड़ना है से तो अपनी जान बहाना है, हारना है, इसलिए वो चला गया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में। तबूक में उसने सोना भेजा हदीये में, हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोने को गरीबों में तकसीम कर दिया, और फिर उसके बाद उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खत लिखा, और खत लिखने के बाद कहा कि मैं मुसलमान हूँ, लेकिन हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये झूठ बोलता है, मुसलमान नहीं है, बल्कि इसने माल और दौलत को ईमान के ऊपर गलबा दिया। यानी उसको ये डर लगा कि अगर मैं मुसलमान हो जाऊंगा तो जैसे हमारे बड़े को जो रोमन एम्पायर में था, इटली में था, उसको जिस तरीके से मार डाला इस तरीके से मुझे भी मार डालेंगे। इस वजह से हुकूमत को बचाने के लिए वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी रसूल जानता था लेकिन मानता नहीं था, और हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान नहीं लाया, और फिर उसका इंतकाल हो गया। हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस जमाने में मौजूद तबुक से वापस आए तो फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फिर इंतकाल हो गया 10 हिजरी 10 में, लेकिन ये उसके बाद उसका इंतकाल हुआ। फिर उसके बाद उसका बेटा जो था वो हाकिम हुआ हजरत अबू बकर सिद्दीक के जमाने में, और फिर हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला के जमाने में उसका बेटा, उसका नाम भी हिरकल था, वो जैसे पोते का नाम दादा के नाम पर रखा जाता है तो इस तरीके से वो पोता हिरकल था। वो हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला के जमाने में हजरत खालिद इब्न वलीद, हजरत अबू उबैदा इब्न जर्राह रजी अल्लाह तआला वगैरह ने हमला किया, और हमला करने के बाद वो जो सुपर ताकत थी रोमन एम्पायर की, जिसको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इजा हलकल किसरा वला कैसर लहुम, कैसरा जब मर जाएगा तो फिर उसके बाद आइंदा कोई कैसर और किसरा पैदा होने वाला नहीं है, तो ये उसका आखिरी हिस्सा था। बहरहाल इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने हिरकली की आखिरी हालत भी बता दी, और मैंने अभी बताया कि दोनों चीजों को देखने के बाद, दोनों तरफ की दलीलों को भी देखने के बाद ये समझ में आता है कि वो जानता था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हक्कानियत को, जान चुका था लेकिन वो मानता नहीं था, और इस्लाम में जानना मोतबर नहीं है बल्कि मानना, तस्दीक के कल्बी करना मोतबर है, और वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक के ऊपर ईमान नहीं लाया, इस वजह से वो काफिर ही रहेगा। फका नजाले का आखिरो शान हिरक, और यहाँ हिरक की बात खत्म हो गई। हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह, मैंने पहले भी बताया था तुम्हें, हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला की आदत है कि जब किसी मजामिन को, किसी मसले को, किसी बाब को, किसी किताब को जब वो खत्म करते हैं तो उस खत्म करने के वक्त में ऐसी हदीस, ऐसी बात जिक्र करते हैं जिसमें आखिर हालत जो होती है वो आखिरी हालत मालूम होती है। देखो यहाँ हिरकल के सिलसिले में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने
हिरकल की आखिरी हाल जो था, आखिरी बात जो थी, वो आखिरी बात उन्होंने बता दी। शेख नवर अल्लाह अमर कदो फरमाया करते थे कि हजरत हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह ताला ने जो कहा वो भी अपनी जगह पर सही है, लेकिन मेरी तहकीक ये है, हजरत का लफ्ज मेरी तहकीक का तो नहीं था, बल्कि वो था क्या है, क्या लफ्ज बताया था, चक्की का पाठ। अरे बताया था कि नहीं? तो हजरत जी फरमाते हैं चक्की का पाठ यहाँ पर ये है कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला ने हर सबसे अखीर में फरमाते कि देखो ये तो अखीर हो गया, इस तरीके से तुम्हारा भी अखीर होने वाला है, और तुम्हारा अखीर होगा वो मौत है, मौत आने वाली है, और जब मौत आ जाएगी तो मामला खत्म हो जाएगा, इस वजह से अपनी मौत को याद करो, और मौत के बाद जो काम आने वाली चीजें हैं उसके लो। तो हजरत शेख फरमाते हैं कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह हर किताब के अखीर में मौत को याद दिलाएंगे और मौत के मुतालिक कुछ ना कुछ चीजों को जिक्र करेंगे कि देखो को मरने के बाद, यहाँ जैसे यहाँ हिरकल की बात बता दी कि वो इसी तरीके से क्या है गैर मुस्लिम ही रहा, और गैर मुस्लिम ही की हालत में उसका इंतकाल हुआ, और वो मुसलमान नहीं हुआ और क्या है काफिर होकर मौत, जालिक आखिर और शान हिरकल। काला अबू अब्दुल्ला, अबू अब्दुल्ला से मुराद इमाम बुखारी खुद है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जब कोई बात कहना चाहेंगे तो लिखेंगे अबू अब्दुल्ला, ये अबू अब्दुल्ला कुनियत है। पहली बात तो ये है कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह की कोई औलाद नरीना मौजूद नहीं, हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह की कोई औलाद नहीं थी। इस वजह से जैसे हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कोई औलाद नहीं थी और उनकी कुनियत हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या है अब अबू अब्दुल्ला जिक्र किया था, उम्मे अब्दुल्ला जिक्र किया था, इसी तरीके से यहाँ पर हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैहि ने अपनी कुनियत अबू अब्दुल्ला जिक्र की और कहा कि अबू अब्दुल्ला ये कहते हैं, यानी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, रवाहो साली इब्न कैसान नंबर एक, यूनुस नंबर दो, और मामर नंबर तीन, अनिस जोहरी, इमाम जोहरी से, इब्न शिहाब जोहरी से। जैसे मैंने अभी ये हदीस तुम्हारे सामने जिक्र की थी कि अबुल यमान हकम इब्न नाफे से, इसी तरीके से इन तीनों ने भी इमाम जोहरी रहमतुल्लाह ताला अलैह से इसी हदीस को जिक्र किया है। यानी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि बताना चाहते हैं कि ये जो सनद है और इस सनद के जरिए से हदीस जो पहुंची है वो हदीस बिल्कुल सही है, दूसरे लोगों ने भी उसको रिवायत की है, जिससे इस हदीस की सदाकत, इस हदीस की क्या है शोहरत वगैरह तुम्हारे सामने मालूम हो जाए। इस वजह से फरमाया कि अबू अब्दुल्ला कहते हैं कि इसको रिवायत किया है साले इब्ने कैसान ने, यूनुस ने और मामर ने, किससे, इब्ने शिहाब ज़ोहरी से, और इन तीनों की वजह से बताया था कि हदीस हिरकल इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला ने 10 जगह पर जिक्र की है, इसमें 3 जगह पर पूरी सनद के साथ पूरी हदीस को जिक्र किया है, तो उसमें कभी क्या है साले इब्न कैसान से, दूसरी जगह पर यूनुस से और तीसरी जगह पर मामर से उन्होंने जिक्र किया है, और इस तरीके से इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इस हदीस की तायिद में जिक्र किया है। बहरहाल इस तरीके से आज किताबुल क्या है वही या वही का सिलसिले में जो तफसीला थी वो तो हमारे सामने खत्म हो गई। इस हदीस से तर्जमतुल बाब के साथ मुताबकत किस तरीके, बाबुन का वही है, तो उसके मुताबिक जो मैंने दरमियान में बताता आया कि बहुत सारे मसाइल इस हदीस से मालूम हुए के इमाम किसी काफिर को सलाम करना जायज है कि नहीं, काफिर के मुल्क में जाओ तो कुरान लेकर जाना जायज है कि नहीं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान के पाक की आयत वगैरह की, फिर इसके बाद अगर किसी आयत पर कोई लफ्ज कुरान पाक का लिखा हुआ है तो उस सूरत में उसके लिए वुजू होना जरूरी है या वुजू होना जरूरी नहीं है। मालूम हुआ कि वुजू कुरान पाक को छूने के लिए तो वुजू का होना जरूरी है, लेकिन अगर किसी जगह पर
कुरान पाक की आयत लिखी हुई हो तो उस सूरत में क्या है उसका हुक्म कुरान का नहीं होगा बल्कि दूसरा होगा, और इसके अलावा किस तरीके से होना चाहिए सारा उसमें गुजरता है। बहरहाल इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने यहाँ पर वही और वही के जरिए से जो चीजें साबित होती है वो वही किस पर आती है, वही के लिए क्या क्या अलामत होनी चाहिए, क्या क्या निशानियां होनी चाहिए, वही में क्या क्या तालीम दी जाती है, वो सारी चीजें छोटी से लेकर छोटी बड़ी से बड़ी ये सारे तुम्हारे सामने जिक्र कर। समझ में आ गया। अब इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ईमान भी वही मोतबर है जो वही से साबित हो, वुजू भी वही मोतबर है जो वही से साबित हो, नमाज भी वही मोतबर है जो वही से साबित हो। इस वजह से इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह किताबुल ईमान और ईमान के सिलसिले में ये सारी तफसीलात तुम्हारे सामने जिक्र कर। तुम्हारे यहाँ छुट्टी कब है? है जुमेरात जुमेरात के लिए के दिन, तो जी जो आते इतवार है पीर, जी पीर मंगल बुध और जुमेरात 3 दिन बाकी है। क्या जी ख्याल है फिर कल से किताबुल ईमान शुरू करेंगे या बकरीद के बाद? आप जो मुनासिब समझें। मैं तो ये मुनासिब समझता हूँ कि बकरा ईद में घर जाना बंद कर दो, उसमें भी हम पढ़ाते रहे और पढ़ते रहो। ठीक है, चलो जी ठीक है ना? इंशाल्लाह ये अभी छुट्टी आ रही है तो ये छुट्टियों का जहन बन गया होगा, तो जो कुछ होगा अब छुट्टियों के बाद, क्या ख्याल है? दोनों ही है। तो शेख ने किस्सा सुनाया था कि एक आदमी था देहाती, वो किसी के यहाँ मेहमान गया तो उसने कहा कि हजरत क्या खाओगे, दूध और रोटी खाओगे या घी, रोटी के साथ घी को खाओगे? तो उसने कहा कोई गलत की बात नहीं, ऐसा करो कि घी को रोटी पर चोपड़ दो और उसको क्या है दूध में मिला दो, खा लूंगा, तीनों हो गया। तो वैसा तो यहाँ हो नहीं सकता, आपने कहा दोनों बराबर है तो दोनों तो बराबर हो नहीं सकता। चलो देखी जाएगी। गौर करो, फिकर करो कि कल सबक होगा या नहीं, आ जाना देखेंगे। सुभानअल्लाह व बिहम्दिही, सुभानकल्लाहु व बिहम्दिक, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अस्तगफिरुका व अतूबु अच्छा इलैक। अच्छी तरीके से जरा पूरा याद कर लेना, आइंदा बहुत काम आएगा इन सारी मसाइल वगैरह, किस किस क्या क्या मसले किससे साबित हुए वो सब उसके जरिए से इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि ने किस हदीस को क्या है किस वजह से जिक्र किया है उसको अच्छी तरीके से काम कर सकते। सलाम बहुत अच्छा। सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, वालेकुम सलाम। चलो जाओ पानी दे।